60K के अंदर बजट गेमिंग पीसी और एडिटिंग पीसी बनाया है। सो कुछ पीसी तो बिल्ड हो गया, तो कुछ प्रोडक्ट इधर है। तो क्या क्या प्रोडक्ट यूज़ हुआ है, और अभी पीसी का बेंचमार्क के लिए गेम भी इंस्टॉल कर रहा हूँ, बेंचमार्क टेस्ट भी करूँगा। तो पहले तो कैबिनेट के लिए लिया हूँ जेब्रोनिक का जेबॉट नाम का कैबिनेट है। एयर सर्कुलेशन बहुत अच्छा होता है और बड़ा कैबिनेट भी है। प्रीमियम गेमिंग चेस पूरा ग्लास का है। ग्राफिक्स कर लिया हूँ, सॉरी ग्राफिक्स नहीं, एसएसडी है एनबीएम की 3500 MBPS की, एच की विजन की, 5 इयर्स की वारंटी के साथ आती है। और 16 GB DDR4 कॉर्सियर का रैम लिया हूँ, एक 1 स्टिक का। ग्राफिक्स कार्ड में GeForce GTX का गीगाबाइट का 1650 सुपर यूज़ किया हूँ। और कीबोर्ड के साथ गया हूँ इधर जेब्रोनिक का जस्ट प्रीमियम गेमिंग कीबोर्ड, 60% बोला है, मैकेनिकल है, मालूम नहीं। इधर ही गेमिंग के साथ मतलब कीबोर्ड के साथ माउस भी इंक्लूडेड है। और एक हेडफोन ले हूँ 8-बिट गेमिंग प्रीमियम हेडफोन। क्वालिटी अच्छा है मगर चल जाता है, मतलब इतना भी ज़्यादा अच्छा नहीं है, बस चल जाता है। और प्रोसेसर ले आऊँ गीगाबाइट का V450M DS3H वाईफाई। ये वाला मदरबोर्ड वाईफाई मदरबोर्ड है। इसमें तुम AMD का पूरा 9 जनरेशन तक, मतलब AMD 9 का जो भी है, AMD 5, 6, 2, 7, 8, 9 पूरा सबका प्रोसेसर ऐड हो जाता है। और इसके साथ आया है MW के 550-230 वोल्ट का कूलर मास्टर का SMPS। और सो फाइनली स्क्रीन के लिए यूज़ किया हूँ 24 इंच का MSI का प्रो MP241 सीरीज का 1080p का मॉनिटर स्क्रीन, जो आता है 755 गीगाहर्ट्ज का रेशियो दे देता है। अभी गेम खेल के और एडिटिंग करके समझ आएगा चीज़ कितना अच्छा आता है। इस गेम का बेंचमार्क तो जैसे शुरुआत में था, पूरा गेम में 93 ms का ही दिया, पिंग भी सही है। तो गेम खेल नहीं पाया क्योंकि कंप्यूटर में बहुत दिनों के बाद खेल रहा हूँ, इसलिए ढंग से खेल नहीं पाया। ठीक है, नेक्स्ट गेम ट्राई करता हूँ, उसमें कैसा आता है देखता हूँ। तो इसका फ्रेम रेट आया देख सकते हो 50 to 59, उससे ज़्यादा नहीं गया। सो बीच में थोड़ा बहुत अप डाउन हुआ था 320 का। आज स्टेबिलिटी रेटिंग दिया है B। तो PUBG का इतना ही था। इसके बाद दूसरे गेम का देख रहा हूँ कि इतना आता है। तो आप लोगों के सामने 60K के बजट के अंदर एक गेमिंग पीसी लेके चलाया था। तो उसके अंदर बेंचमार्क किया गेमिंग खेल के, और फोटोशॉप की एडिटिंग भी दिखाया हूँ। तो इसके भी जितने भी कॉन्फ़िगरेशन है, जो भी है 60 के अंदर एकदम ठीक ठाक है। हाँ, मतलब CPU के अंदर जो भी स्पेसिफिकेशन है ठीक है, मगर मॉनिटर की क्वालिटी थोड़ा बहुत लो है, FPS डाउन भी है। और 1080p के भी अंदर थोड़ा बहुत MSI का मॉनिटर ठीक नहीं लगा, जेन्युइन रिव्यू है। और फाइनली यही ख़त्म करते हैं ये वाला वीडियो। सो आप लोगों को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और प्यार दिखाना, और वीडियो को लाइक और शेयर भी करना।